मनीष कश्यप पे एफआईआर भी हुआ। मनीष कश्यप सिलेंडर भी किया। मनीष कश्यप रिमांड पे भी जा रहा है। आखिर मनीष कश्यप अपने पर्सनल के लिए लड़ा तो नहीं। मनीष कश्यप जब भी लड़ा, जब तक लड़ा, वो समाज के लिए लड़ा, बिहार के लोगों के लिए लड़ा, वो अपने पर्सनल के लिए नहीं लड़ा। आज मनीष कश्यप रिमांड पे है। ऐसे सुनने में आ रहा है कि वो तेलंगाना भी जाकर वहाँ भी जो एफआईआर होगा वहाँ भी सजा काटेंगे। अब बिहार का सजा जो है वो अलग है। मानिए मनीष कश्यप अपने लिए पर्सनल नहीं लड़ा, बिहार के लिए लड़ा। फिर भी कुछ लोग ऐसा भी है कि जो उसको गलत ठहरा रहे हैं। मैं उन लोग से कह देना चाहता हूँ, बता देना चाहता हूँ कि आप लोग सावधान हो जाएं। नहीं तो आज मनीष कश्यप हो रहा है, कल का अगर आप पे होगा फिर आपको पता चलेगा कि हाँ कैसी होती है किसी और के बारे में सोचना, किसी और के बारे में झूठा बोलना। क्या आप लोग को क्या हो गया है कि आप लोग मतलब क्या आपको कर दिया हो? आपके घर से बैंक नहीं लूटा है, आपके घर में चोरी नहीं किया है, आपको गाली नहीं दिया है, फिर आप लोग उसका शिकायत कर क्यों रहे हैं? कब सुधरेगा बिहार? एक आदमी आवाज उठा रहा है, एक आदमी बोल रहा है कि गलत है। ऐसे बिहार चेंज नहीं होगा। बिहार को सुधारने के लिए एक मनीष कश्यप जैसा हर एक गांव में, हर एक शहर में एक लड़का होना चाहिए। कभी अपने लिए मनीष कश्यप रोया नहीं था। आज बिहार के लोगों के लिए, बिहार के जनता के लिए, बिहार के लड़ाई के लिए रो रहा है। तकलीफ होता है अगर कोई अपने लिए ना छोड़कर किसी और के लिए लड़े और फिर उस पर गलत गलत अफवाह फैलाने का, गलत गलत एफआईआर दर्ज हो, जेल जाए, सही नहीं है। आखिर उसका क्या कमी था? इंजीनियर था, कमा लेता, अपना गुजर सफर कर लेता। आखिर बिहार के लिए क्यों लड़ा? बिहार तो ऐसा थोड़ा ही है कि हर एक राज्य से हाई फाई बिहार है कि बिहार के लिए मतलब कोई नहीं लड़ सके। बिहार भी एक गरीब राज्य है, वो भी बिल्कुल गरीब। अपने देश के सबसे गरीब राज्य है तो वो बिहार ही है। वो इसलिए नहीं लड़ा कि मेरा बिहार नीचे जाए, वो इसलिए लड़ा कि मेरा बिहार सबसे ऊपर जाए। मगर अफसोस बिहार की सरकार को अच्छा नहीं लगता था। बिहार सरकार कर दिया एफआईआर, भेज दिया जेल। समय है, आज कभी सरकार की है तो कभी उसका भी होगा, ऐसा थोड़ा ही है। लेकिन बिहार तो चेंज होगा, सरकार गिरेगा। अभी भी देख लीजिए, अभी ऐसे लग रहा है कि सरकार गिर चुका। मनीष कश्यप की आंख में आंसू देखकर, मनीष कश्यप लाइफ में अपने लिए कुछ नहीं किया यार। जो भी किया बिहार के लिए किया, बिहार के लोगों के लिए किया। अगर अपने लिए लड़ता तो चलो, अपने लिए लड़ रहा है, गलत कर रहा है, सही कर रहा है, वो अलग बात है, वो अलग मैटर है कि अपने लिए लड़ रहा है, लेकिन अपने लिए नहीं लड़ा हो।